कुछ पेशेंट्स हमारे पास ऐसे आते हैं जिनको गर्ड का प्रॉब्लम्स है। गर्ड मतलब गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़। ऐसे पेशेंट्स को हार्टबर्न ज़्यादातर होता है। लेटने पे ऐसा लगता है खाना ऊपर आता है। मैंने 2 वीडियो अभी इससे पहले बनाया भी था, आप उसको देख के रेफ़र कर सकते हैं। ऐसे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं, पूछते हैं कि क्या ये मेडिसिन से ठीक हो सकता है क्या? गर्ड का जो सिम्पटम्स है कई हद तक आप मेडिसिन से ठीक कर सकते हैं। अगर इन्फेक्शन है तो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। लाइफ़स्टाइल से है तो ठीक हो सकते हैं। वेट ज़्यादा है तो वेट कम करने से ठीक होता है। बट